નમસ્કાર, સ્વાગત છે આપનું સમાચાર સુપર ફાસ્ટમાં. આપની સાથે હું છું પ્રિયંકા. છત્તીસગઢના જગદલપુરમાં ભારે વરસાદ બાદ જગદલપુર સહિત ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં જનજીવન અસ્તવ્યસ્ત બન્યું. જાણીતો બસ્તરનો ચિત્રકૂટ ધોધ લોકો માટે આકર્ષણનું કેન્દ્ર બન્યું. છત્તીસગઢના નાયગ્રા ફોલ તરીકે જાણીતા બસ્તરના ધોધને જોવા માટે મોટી સંખ્યામાં પ્રવાસીઓની ભીડ ઉમટી. સહેલાણીઓએ બસ્તરના ધોધ આગળ સેલ્ફી પડાવતા જોવા મળ્યા. નાસિકમાં ભારે વરસાદને કારણે ગોદાવરી નદીમાં પાણીનું જળસ્તર વધ્યું, જેના કારણે ગોદાવરી પહોંચી ભયજનક સપાટીએ. જેને પગલે ગોદાવરી તટ પર આવેલા કેટલાક મંદિરો અર્ધ ડૂબેલા જોવા મળ્યા. તો આગામી સમયમાં નાસિકમાં પાણીની મુશ્કેલી નહીં સર્જાય તેવા એંધાણ પણ જોવા મળ્યા. મહારાષ્ટ્રના નાસિકમાં ભારે વરસાદ. નાસિકમાં ગોદાવરી નદીમાં ઘોડાપુર કાંઠા પાસેની મંદિર દુકાનો મકાનોમાં પાણી ભરાય. તંત્રએ સ્થાનિકોને સચેત રહેવા સૂચના આપી. બિહારના 12થી વધુ શહેરોમાં પૂરની સ્થિતિ. તો સમસ્તીપુર જિલ્લામાં બાગમતી અને કલ્યાણપુર સૌથી વધુ પ્રભાવિત. ભયજનક સ્તર પર વહી રહી છે નદીઓ. તો ભારે વરસાદને કારણે નીચાણવાળા વિસ્તારો પાણીમાં ગરકાવ. વરસાદ બંધ થવા છતાં ઘૂંટણસમા પાણીમાં ચાલવા લોકો મજબૂર. તો ઘરમાં પણ 2 ફૂટ પાણી. બિહારની પરમાર નદીમાં સતત વધી રહેલા જળસ્તરને કારણે નદી કિનારે રહેતા લોકોએ કર્યું સ્થળાંતર. રસ્તાઓ પર ફરી વળેલા નદીના પાણીના કારણે લોકોએ હોડી મારફતે સ્થળાંતર કર્યું. રાજસ્થાનના જાલોરમાં વિદ્યાર્થીઓ પાણીમાંથી પસાર થઈ સ્કૂલે જવા મજબૂર. કાચા રસ્તાઓ અંગે વારંવાર તંત્રને કરેલી રજૂઆત છતાં તંત્ર આંખ આડા કાન કરતું હોવાનો સ્થાનિકોનો આક્ષેપ. દર વર્ષે આવી જ પરિસ્થિતિ થતી હોવાનો દાવો. છેલ્લા 24 કલાકમાં નર્મદા ડેમની સપાટીમાં 1 સેન્ટીમીટરનો ઘટાડો. ઉપરવાસમાંથી પાણીની આવક ઘટતા ડેમની સપાટી 121.73 મીટર પર પહોંચી. તો હાલ ડેમમાંથી છોડાઈ રહ્યું છે 22,973 ક્યુસેક પાણી. રાજ્યમાં ભારે વરસાદ વરસતા દક્ષિણ ગુજરાતના સોનગઢના દોસવાડા ડેમમાં એલર્ટ આપી દેવાયું. તો ધડીધજા અને જૂજ ડેમમાં પણ એલર્ટ આપી દેવામાં આવ્યું. ઉપરવાસમાં ભારે વરસાદ વરસતા ધરોઈ ડેમમાં પાણીની આવક વધી. ઉકાઈ ડેમના કેચમેન્ટમાં મુશળધાર 7 ઇંચ વરસાદ. 10 કલાકમાં ડેમમાં પાણીની સપાટી 0.25 ફૂટ વધી. ઉકાઈની 282.93 ફૂટ નોંધાયેલી સપાટી હેવી ઇનફ્લો આવ્યા બાદ 285 ફૂટને પાર થશે. બોટાદ જિલ્લામાં ભારે વરસાદથી ભાદર નદીમાં પૂર. બોટાદનું નાદમેજ ગામ વિખૂટું પડ્યું. 2017માં ભારે વરસાદ બાદ પૂર તૂટ્યો હતો, જેને લઈને પાણીમાંથી જીવના જોખમે લોકો પસાર થવા મજબૂર બન્યા. બોટાદમાં રોહીશાળામાં ભારે વરસાદને કારણે બોટાદથી ગઢડા જવાનો રસ્તો તૂટ્યો. બોટાદથી ગઢડા તરફ જતો વાહન વ્યવહાર ઠપ થયો, તો 2 ગામ વચ્ચેનો સંપર્ક તૂટ્યો. પંચમહાલના પાનમ ડેમની જળસપાટીમાં સામાન્ય ઘટાડો. ડેમની સપાટીમાં 15 સેન્ટીમીટરનો ઘટાડો થયો. 25 જુલાઈથી ખેડૂતોને સિંચાઈનું પાણી આપતા સપાટી ઘટી. પાનમ ડેમમાં હાલ 46.50% પાણીનો જથ્થો. ડેમની જળસપાટી 121.65 મીટર. ભારે વરસાદને કારણે રાજકોટના આજી 2 ડેમના 3 દરવાજા ખોલવામાં આવ્યા. નીચાણવાળા વિસ્તારોને એલર્ટ અપાયું. મુશળધાર વરસાદને કારણે આજી 2 ઉપરાંત પડધરીનો દોંડી ડેમ ઓવરફ્લો થયો. રાજકોટના પડધરીમાં ભારે વરસાદ. દોંડી નદી 2 કાંઠે વહેતી થઈ. કાંઠા વિસ્તારના ગામોને એલર્ટ આપવામાં આવ્યું. નદી પટ્ટા પર ન જવા તંત્રની સલાહ. રાજકોટના રેલનગર અંડરબ્રિજમાં પાણી ભરાયા. 7 ફૂટ જેટલા પાણી ભરાઈ જતા સંપૂર્ણપણે અંડરબ્રિજ પાણીમાં ગરકાવ થતા રસ્તો બંધ થયો. તો પાણીમાં ફસાઈ 1 કાર. બ્રિજને જોડતા 2 વિસ્તારના વાહન વ્યવહારને અસર પહોંચી. થોડા વરસાદમાં જ રાજકોટના હાલ બેહાલ. શહેરના જ કેટલાક વિસ્તારો પાણીમાં ગરકાવ. તો રસ્તાનું ધોવાણ થતા પાણીમાં ફસાઈ ટ્રક. રાજકોટમાં 8.5 ઇંચથી વધુ વરસાદ ખાબકતા શહેરના તમામ ગરનાળા પાણીથી ભરાઈ ગયા. લક્ષ્મીનગર ગરનાળુ અને મોદી સ્કૂલ ગરનાળુ બંધ થયું. ગરનાળુ બંધ થતા વિદ્યાર્થીઓને ભારે હાલાકી. રાજકોટમાં વરસાદી પાણીમાં ફસાઈ સ્કૂલ બસ. પોપટપરા અંડરબ્રિજમાં ફસાયેલી બસમાં બેઠેલા વિદ્યાર્થીઓને જીવના જોખમે બહાર કાઢવામાં આવ્યા. વાલીઓના જીવ તાળવે ચોંટ્યા. ભારે વરસાદને કારણે રાજકોટના રેલવે સ્ટેશનમાં પણ ભરાયા પાણી. રેલવેના પાટા પર પાણી ફરી વળતા રેલ સેવાને અસર પહોંચી. રાજકોટમાં ભારે વરસાદને કારણે બસ સ્ટેશન પર મુસાફરોને હાલાકી પડી. તો ઠેર ઠેર ભરાયેલા પાણીના કારણે કેટલીક બસ પણ મોડી ચાલી. રાજકોટના હળમતિયામાં 4 ઇંચથી વધુ વરસાદ. ભારે વરસાદને કારણે કંકાવટી નદી બંને કાંઠે વહી. તો ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં વરસાદથી ખેડૂતોમાં ખુશી જોવા મળી. છેલ્લા 24 કલાકમાં રાજકોટમાં પડ્યો 8.5 ઇંચ વરસાદ. વરસાદને પગલે શહેરના અનેક રસ્તાઓ ધોવાયા. વાહન ચાલકોને પડી મુશ્કેલી. રાજકોટના લોધિકાના પામભા લીટોડા ગામે ભારે વરસાદ. વરસાદ વરસતા રૂડી જળસંપત્તિ સિંચાઈ ડેમ ઓવરફ્લો થયો. ડેમમાં નવા નીર આવતા ખેડૂતોમાં ખુશી. 1 રાતમાં ભારે વરસાદથી ડેમ ઓવરફ્લો થયો. નવસારીના ગણદેવીની વેંગણિયા નદીનો પુલ પાણીમાં. ભારે વરસાદને કારણે ગણદેવી બિલીમોરા શોર્ટકટ માર્ગ બંધ થયો.
ઉપરવાસ માં ભારે વરસાદ ને પગલે નવસારી ની અંબિકા નદી ગાંડી તૂર બની સતત વધી રહેલા જળસ્તર ને કારણે નીચાણવાળા વિસ્તારો માં એલર્ટ અપાયું। ગણદેવી તાલુકા ના અંબિકા કાંઠે આવેલું ગોલ ગામ સંપર્ક ફોન। અંબિકા નદી માં સતત વધી રહેલા જળસ્તર ને કારણે નદી પર આવેલા મધર ઇન્ડિયા ડેમ ઓવરફ્લો થઈ ઉપરથી વહી રહ્યું છે પાણી। તકેદારી ના ભાગરૂપે ઉમરા ગામે અંબિકા નદી પરથી પસાર થતો મહુવા અનાવલ સ્ટેટ હાઈવે બંધ કરવાની ફરજ પડી। नवसारी वांसदा तालुका जूज डेम 80% भरायो। जूज डेम की सपाटी 10 मीटर वधशे तो अपाशे हाई अलर्ट। डेमनी हाल की सपाटी 165.25 मीटर, भयजनक सपाटी 167.50 मीटर। डेम में पानी की आवक वधता जिला 24 गामों ने एलर्ट कराया। नवसारी भात गाम नजीक दरिया में बोट पलटी खाई गई। बोट में सवार 5 मछीमारों डूबी गया, जो कि 5 में 3 मछीमारों ने तरी ने किनारे पहुंचा, जारे 2 मछीमारों की शोधखोल हजू चाली। वलसाड जिला उपरवास कपराड़ा ने धरमपुर में धोधमार वरसाद, मुसलधार वरसाद ने कारण नदियों बे कांठे वहती थी। कोलक नदी भयजनक सपाटी वटावता कोजवे और नाना पुल पर पानी फरी वड़ा, आसपास गामों संपर्क विहोणा थया। वलसाड खरेरा नदी पर नो वाघलधरा गाम और जेसिया जोड़तो पुल पानी में डूबी जता 8-9 गामों का वाहन व्यवहार खोरवाया। डांगर वांसदा में सतत पड़ रहे वरसद ने कारण परिस्थिति वधु वणसी। वलसाड में उपरवास में भारे वरसाद ने कारण नदियों बे कांठे वहती थी। औरंगा पार कोलक दमणगंगा नदी में वही पानी की आवक। मधुबन डेम 8 दरवाजा खोली 95,000 क्यूसेक पानी छोड़वामां आव्युं। किनारा गामों ने अलर्ट अपायो। वलसाड में पूर पर फरी वड़ा नदी पानी, कोलक नदी पानी पूल पर फरी वड़ता आसपास गामों का संपर्क अपायो। जीवना जोखमें लोग रस्तों पसार करने लाचार बनया। गुजरात एकमात्र गिरिमथक सापुतारा में सर्जायो वरसादी माहौल। सवारथी झरमर वरसाद साथे धुम्मसवाळुं वातावरण जोवा मळ्युं, जेने पगले विजिबिलिटी ओछी थता वाहन चालको मुश्केली में मुकाया। वरसादी माहौल वच्चे डांगना गिराधोधनो अद्भुत नजारो जोवा मळ्यो। डांग जिल्लामां पड़ेला वरसादने कारणे गिराधोधनी सुंदरतामां वधारो थयो हतो। धोधनी सुंदरता जोवा उमट्या हजारो प्रवासी। डांगना वघई पास गिराधोध पास अंबिका नदी में गाय फसाई, पानी प्रवाह में फसायेली गाय रेस्क्यू करवामां आव्युं। स्थानिकोए रेस्क्यू करी गाय ने बचाव्यो। डांग में वरसाद ने कारण सर्जायु आह्लादक वातावरण। डांग में गिराधोध और तेनी आसपासना दृश्यों जोवा उमटी पड़ा सहेलाणीओ। तो चौतरफ कुदरती नजारो जोवा माटे लोकोना घसारा ने जोता डांग टूरिज्म विभाग लाग्यु मॉनसून फेस्टिवल की तैयारी में। नर्मदा में 6 कलाक बाद फरी मेघमहर। गत रात्रे वरसाद बाद वहली सवारे वरसादे विराम लीधो हतो। जामनगर में सवार थी जाम्यो वरसादी माहौल। आखी रात बंधायेला वादळा बाद वहली सवार थी धीमी धारे वरसी रह्यो छे वरसाद। सौराष्ट्रना घणा विस्तारों में मेघमहर। जामनगरना ध्रोलना लतीपुर गामे भारे वरसाद ने कारण पानी भराया। लोगों ने जीवन जरूरी वस्तुओं माटे घर की बाहर निकलव मुश्किल बनी। सुरेन्द्रनगरना चुड़ा में भारे वरसाद ने कारण बलाड़ा गाम ने जोड़त नाड़ू तूटू। नाड़ू तूटता छलाड़ा और बलाड़ा गाम वच्चे संपर्क तूटो। चुड़ा बलाड़ा गाम तरफ जवानो रस्तो बंद थयो। राजस्थान उपरवास में भारे वरसाद ने पगले बनास नदी में आया नवा नीर। 2 वर्ष की कोरी धाकोर बनास नदी में फरी नवा नीर आता खेडूतों में खुशी नो माहौल। खेडूतोने पण हवे नदीमां पाणी आवता पाणीना तळ ऊंचा आवशे तेवी आशा बंधाई। बनासकांठाना थरामां वीज करंट लागता गायनुं मोत। वीज थांभलामां गायना सींगड़ा फसाई जता करंट लाग्यो अने घटनास्थळे ज निपजू गायनुं मोत। दक्षिण गुजरातमां वरसी रह्यो छे धोधमार वरसाद। सूरत जिल्लामां नोंधायो सार्वत्रिक वरसाद। शहेरना टीम मांडवी रोड पर तड़केश्वर गाम नजीक भराया पाणी। टीम मांडवी स्टेट हाईवे पर मोटा भागना वाहनोनी अवरजवर बंद थई। सूरत जिला में मेघमहर यथावत। मांडवी खाते आवेल घोरधा डेम छलकायो। जंगल विस्तारों में अविरत वरसाद। आदिवासी खेडूतों में खुशी नो माहौल। घोरधा डेम छलकाई जता खेडूतों में खुशी की लहर। वडोदरा में रात्रे छूटो छवायो वरसाद। डभोई करजण और शिनोर में धीमी धारे वरसाद थी वातावरण में ठंडक प्रसरी। राज्य में वरसादी माहौल वच्चे बावड़ा ढेढाल गामना रोड पर भराया वरसादी पाणी। वरसादी पाणी की वाहन चालकों परेशान थया। अमदावाद में वरसाद की शुरुआत थता ज नीचाणवाड़ा विस्तारों में पानी भराया। बावड़ाना ढेढाल गामे वरसादी पानी रस्ता पर फरी वड़ा। सामान्य वरसाद में 2 दिवस सुधी रस्ता पर भरायेला पानी ने कारण लोगों में रोष। धुम्मसवाड़ा वातावरण ने कारण शिवरंजनी 4 रस्ता पास एसटी बस अकस्मात। बस डिवाइडर साथ अथड़ाता रेलिंग ने नुकसान थयुं। साथ सीसीटीवी कैमरा की एंगल पर धराशायी थी। अकस्मात में कोई जानहानि नहीं। पुलिस तपास हाथ धरी। साइक्लोनिक सर्क्युलेशन की बे सिस्टम सक्रिय थता गुजरात में आगामी 5 दिवस वरसाद की आगाही। अमदावाद में जामे वरसादी माहौल। साथ साथ मछीमारों ने दरियो न खेड़वा अपाई सूचना। गत वर्ष करता चालू वर्षे 6.32 लाख वावेतर में घट। गुजरात में 68.63% खरीफ वावेतर थयुं। खेडूतो हजू सारा वरसाद राखी रहा है आशा। अमदावाद में छेल्ली घड़ीए शुरू थे वरसाद की डांगरना पाक ने जीवनदान मळ्युं। वरसाद वरसता खेडूतोनी हालत कफोड़ी। जिला में 1.19 लाख हेक्टर में वावेतर करायू। वरसादे विराम लेता पाक में यड़ो उपद्रव वध्यो। डांगरना पाक ने नुकसान। शहर
में छेल्ला 27 दिवस में रोगचाळो वकरो। टाइफोइड केस में आ वक्त 563 केस नोंधाया, जयरे झाड़ाउटी केस 831 पर पहुंचा। तो साथ शहर में मच्छरजन्य रोगचाळा वकरया है। मलेरिया केस 515 था, जयरे झेरी मलेरिया 22 दर्दियों पटकाया। वलसाड में भारे वरसाद ने पगले पाणीजन्य और मच्छरजन्य रोगचाळाए माथुं उचक्यु। वलसाडनी सरकारी होस्पिटल में रोज 1200 जेटला दर्दीओ सारवार लेता होवानो होस्पिटल तंत्रनो दावो। रोगचाळो वधु वकरवानी भीती। भावनगर में पण वकर्यो रोगचाळो, 15 दिवस में ज वायरलना केस में नोंधपात्र वधारो, छतां तंत्र निष्क्रिय। शहर की सर्टी होस्पिटल में दर्दियों ने केस कढ़ावा माटे लागी जाय छे 3-3 कलाकनो समय। वरसाद ने कारण अमदावाद की 2 ट्रेन मोड़ी पड़ता मुसाफरो अटवाया। अजमेर बेंगलुरु एक्सप्रेस समय करता 9 कलाक मोड़ी पड़ता मुसाफरो अटवाया। तो जोधपुर सूर्यनगरी एक्सप्रेस ट्रेन समय करता 1 कलाक मोड़ी चलता मुसाफरो ने हालाकी सामनो करवानो वारो आव्यो। वरसादी माहौल ने कारण अमदावाद सहित देश अनेक एरपोर्ट पर विमानी सेवा खोरवाई। अमदावाद आती जती 14 फ्लाइट मोड़ी पड़ी, सौथी वधु स्पाइस जेट की 4 फ्लाइट मोड़ी पड़ी। जूनागढ़ मेंदरदाणा मालकणा गाम में सिंह घुसी आया, सिंहे वाछड़ा नु मारण कर्यु। गाम में सिंह शिकार करता लोग में भय फैलायो। जंगल विस्तार की गाम नजीक होवाथी अवारनवार गाम में घुसी जाए जंगली पशु। बनासकांठा वासण में नर्मदा केनाल में गाबू पड़ू, केनाल बहार रोड पर पानी भराया। पानी निकाल माटे कोई व्यवस्था नहीं, लोग कर रहा है हालाकी सामनो। कच्छना भरूड़िया में नर्मदा केनाल में मोटू गाबड़ू, केनाल में पानी खेतरो में फरी वड़ा। हजू पानी छोड़ाय पहला ज केनाल में गाबड़ू पड़ू। केनाल बांधकाम में भ्रष्टाचार थयो होवानो लोकोनो आक्षेप, केनाल तूटता खेडूतो में रोष। सफाड़ा जगेला एमसीए 700 अमदावाद की हेरिटेज इमारतों पर बॉम्ब मार्या। शहर में 50 जेटला हेरिटेज मकानों तूटी पड़ा बाद तंत्र जाग्यु। मोड़े मोड़े जगेला सत्ताधीशो और अधिकारी इमारत ने बॉम्ब मारवा पहुंच्यु। अमदावाद में प्रहलादनगर की जेम वसरापुर 3 रोड ने डेवलप कर साकड़ा करवामां आवशे। रस्ता पर साइकल ट्रेक, ग्रीन पेच, फूटपाथ की बंने बाजू लगावामां आवशे। रोड्स एंड बिल्डिंग कमिटी में अगाउ अनिर्णित रखायेली दस्तावेज ने पास कराता निर्णय लेवाया। राज्य 8 पैकी 5 महानगरपालिका में घन कचरा निकाल माटे नथी प्लांट। तो गांधीनगर, जामनगर, भावनगर और जूनागढ़ में प्लांट बांधकाम शुरू नहीं थयुं। गुजरात में खोराक वेचता दुकानदारों ने अप्रोन मोजा और कैप पहेरवा फरजियात। फूड सेफ्टी कमिश्नरे राज्यव्यापी आदेशों जारी कर नियमनो भंग करनार पासे थी रूपया 1 लाख सुधीनो दंड वसूलवा आदेश कर्यो। फूड सेफ्टी ऑफिसर ने फील्ड में जवा आदेश कर्यो। टिकटॉक पर पुलिस कर्मचारियों वीडियो वायरल थया बाद मोड़े मोड़े राज्य डीजीपीए बहार पाड़ो परिपत्र। कर्मचारियों ने शिस्त में रहने सलाह आपी, तो पुलिस एक्ट मुजब सोशियल मीडिया का उपयोग करने सूचना आपी। दहेगाम एपीएमसी की चूंटी में आया मत की पुनगणतरी हाईकोर्ट सिंगल जज आदेश पर डिविजन बेंचे फरमाव्यो स्टे। मतगणतरी दरमियान बहार आव्युं हतुं कि 4 मतपत्रकों पर 10 रूपया की नोट चौंटाड़ी थी। नवा वकीलों ने प्रेक्टिस पहला योग्य वर्तणूकना शपथ लेवड़ावामां आवशे। बार काउंसिल ऑफ गुजरात हाईकोर्ट में सौगंदनामू। राज्य की कोर्टों में वकीलों की वर्तणूक मुद्दे हाईकोर्टे सुवो मोटो लीधो हतो, तो प्रिंसिपल जज की वड़पण हेठ योजाशे वर्कशॉप। अमदावाद गुजरात केडरना आईएएस अधिकारी गौरव दहिया और दिल्ली की महिला वच्चेना संबंधों मामले मुख्यमंत्री रूपाणीए 3 महिला आईएएस सहित 5 अधिकारियों की समिति की रचना की। सोमवार से शुरू थशे तपास। अमदावाद में 1 महीना में 63 लोगों ने आपघात कर्यो। बीमारी से कंटाळी अगम्य कारणोंसर 47 पुरुषों और 17 महिलाओं आत्महत्या की। मोटाभागना केस में आपघात कारण हजू जाणवा नथी मळ्युं। वकीलों कोर्ट में केवी रीते वर्तन करवू जोईए तेनी तेमने तालीम आपवामां आवे तेवी रजूआत बीसीसीए करी। वकीलों की वर्तणूक अंगेना नियमों अभावे हाईकोर्ट में सुवो मोटो सुनावणी में रजूआत थी। अमदावाद पारली में अवसान धारा भंग बदल थे एफआईआर रद्द करावा रीत। वर्षा फ्लेट खरीद वेचाण विवाद केस में अर्जी थी थी। आरोपी की धरपकड़ करवा हाईकोर्टे सरकार और पुलिस स्टेशन ने आपी नोटिस। 100 करोड़ सुएज ट्रीटमेंट प्लांट बनावाना टेंडर में गोटाळानी शंकाए टेंडर रद्द करवामां आव्युं। वोटर सप्लाय कमिटीए टेंडर रद्द कर री टेंडर करने की सूचना आपी। गटरना पानी नदी में छलवाता रोकवा माटे प्लांट बनावाशे। जामकंडोरा में विठ्ठल रादड़िया नश्वर देह ने अंतिम दर्शन माटे राखवामां आव्या। सांसद कुंवरजी बावड़िया अहीं पहोंच्या अने तेमने श्रद्धांजलि पाठवी। बपोरे मुख्यमंत्री विजय रूपाणी पण तेमना अंतिम दर्शन माटे आवी पहोंच्या। बीएड और एमएड में प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण थया बाद हवे ईडब्ल्यूएस माटे अलग थी प्रवेश प्रक्रिया थशे। गुजरात यूनिवर्सिटी में 30 जुलाई थी 3 ऑगस्ट सुधी फी वितरण और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन थशे। हाल सरकार की बेदरकारी थी विद्यार्थियों ने हालाकी। अमदावाद गुजरात यूनिवर्सिटी में कॉमर्स प्रवेश तीजा राउंड बाद 13,547 बैठकों खाली। ईडब्ल्यूएस में मात्र 30 विद्यार्थियों प्रवेश मेळव्यो। यूनिवर्सिटी में ईडब्ल्यूएस की बैठकों ने लेने मारामारी की घटना बाद योजायो हतो ऑनलाइन तीजो राउंड। गुजरात यूनिवर्सिटी में बीएससी में प्रवेश माटे त्रीजो राउंड शुरू कराशे। अगाउ मात्र पूरक पास नवा अने प्रवेशथी वंचित विद्यार्थियों ने तक आपवानी जाहेरात कराई हती, परंतु रजूआतों बाद हवे तमाम विद्यार्थियों ने भाग लेवानी तक आपी।
गुजरात यूनिवर्सिटी की एमफिल और पीएचडी में प्रवेश प्रक्रिया में 2713 विद्यार्थियों में 894 विद्यार्थी पास था। परीक्षा परिणाम 32.95% रहे। गत 27 जुलाई परीक्षा योजाई थी। अमदावाद म्युनिसिपल में नर्सिंग फार्मासिस्ट डॉक्टर सहित विविध स्टाफ की भर्ती माटे नी राज्य सरकारे लीली झंडी आपी दीधी। आगामी दिवसों में 600 ना स्टाफ की भर्ती माटे नी प्रक्रिया हाथ धराय तेवी शक्यता। टूंक समय में भर्ती माटे नी जाहेरात थशे। राज्य सरकार छेल्ला 2 वर्ष में 122 सरकारी और 13 ग्रांटेड और 1287 प्राथमिक शाला मिलीने कुल 1422 प्राथमिक शाला ने मंजूरी अपाई। आ साथ 32574 सरकारी प्राथमिक शाला, 605 ग्रांटेड और 10940 खानगी शाला ने मंजूरी अपाई। अमदावाद में ग्राम्य एलसीबीए बगोदरा पास से झड़पी पड़ो विदेशी दारू नो जत्थो। टूंक में भूसा की बैग नीचे संताड़ेला 620 पेटी दारू साथ बे की धरपकड़। तो हरियाणा पास ट्रक सहित कुल 27 लाख नो मुद्दा माल जप्त करायो। महुआ तालुका बेड़ा गा दीपड़ाए कर 30 वर्षीय युवक पर हमलो। इजाग्रस्त युवक ने सारवार अर्थे होस्पिटल खसेड़ाया। थोड़ा दिवसे दीपड़ा हमला की ग्रामजनों में भय। चारी गुलबर्ग हत्याकांड दोषितों पैकीना एक कैलाश धोवी की जामीन अर्जी गुजरात हाईकोर्टे मंजूर की। हाईकोर्टे नोंधू कि अरजदारे जेल में नोंधपात्र समय विताव्यो अने तेनी सजा रद्द करवानी अपील। सुनावणी नजीकना भविष्य में हाथ धराय तेम नथी। तापीना डोलवण तालुकाना चुनावी गामे छठा धोरण में अभ्यास करता विद्यार्थीए कर्यो आपघात। मात्र 11 वर्षनी उमरे आत्महत्या करता लोगों में अनेक तर्क वितर्को सर्जाया। हाल आपघात पाछळनुं कारण अकबंध। पोलीसे शुरू करी तपास। गीर सोमनाथ कोड़ीनार में मूल द्वारका रोड पर आधेड़ पर युवा ने हमलो कर रोड पर पसार थता लोकोए आधेड़ ने बचाव्या। मारामारी में वीडियो सोशियल मीडिया में वायरल थयो। इजाग्रस्त आधेड़ ने होस्पिटल खसेड़ाया। अमदावाद की वटवाजी आईडीसी पुलिस शहर में बाइक चोरी करवा आवता बे शख्सों की धरपकड़ करी। आरोपी मात्र 5000 रुपया माटे करता बाइक की चोरी। पुलिस बे महीना की रोडमेप तैयार करी आरोपियों की धरपकड़ करी। पालनपुर डीसा हाईवे पर माल भरेली छोटा हाथी में आग लगी। शॉर्ट सर्किट ने कारण आग लगी जो कि जानहानि टळी। अरवली जिला बायड़ना एसबीआई एटीएम मशीन में चोरी। गैस कटर की कैशखानू कापी 32.84 लाख की चोरी कराई। बायड़ पुलिस शुरू करी तपास। जामनगर शहर में 4 दुकानों ताड़ा तूटा। एक मोबाइल की दुकान, एक रेफ्रिजरेटर और 2 करियाणा की दुकान में चोरी थी। कितनी चोरी थी दिशा में पुलिस हाथ धरी तपास। वडोदरा कला दर्शन और उमाचा रस्ता पास पानी की पाइपलाइन में भंगाण। 2 पाइप में अलग अलग भाग पर लीकेज थवाने कारण पानी में पुष्कर बगाड़। पूर्व और दक्षिण विस्तारों में पानी प्रेशर की स्थानिकों की फरियाद। पूर्व मुख्यमंत्री माधवसिंह सोलंकी 94वां जन्मदिवस। माधवसिंह ने जन्मदिवस की शुभेच्छा माटे गांधीनगर सर्किट हाउस पहुंचा अनेक राजकीय नेताओं। माधवसिंह कांग्रेस अध्यक्ष जल्दी नक्की करने कहूं और प्रियंका गांधी ने शक्तिशाली नेता गणाया। बांग्लादेश ढाका में एशियन योगा कॉम्पिटिशन में भारत नो डंको। भारत बांग्लादेश और होंगकोंग वच्चे जामी थी योग स्पर्धा जमा महसाणा की पूजा पटेले बाजी मारी। विविध 4 स्पर्धा में 2 गोल्ड और 2 सिल्वर मेडल प्राप्त कर। पवित्र श्रावण मास पूर्व अमदावाद सूरत स्थित बाबा सीताराम मित्र मंडल 350 भाई बहनों तीर्थ सफाई करने पहुंचा। सतत 10 वर्ष की सोमनाथ ट्रस्ट तमाम मंदिरों की स्वखर्चे सफाई करे। गीरगढ़ना उंदरी गामना वाड़ी विस्तार में जोवा मळ्युं कीड़ी खाऊ नामनुं प्राणी। जसाधार वन विभागे रेस्क्यू करी कीड़ी खाऊ ने पकड़ीने जंगल में छोड़ी। जूनागढ़ जिलाना आंबला गामना खेडूते मलबार लीमड़ाना 500 वृक्षों वावेतर कर्युं। 6 वर्ष बाद 10 लाखनुं उत्पादन मेळववानी खेडूतोनी धारणा। पाटणनी राणीनी वावनी मुलाकातनो समय लंबायो। रात्रे 9 वाग्या सुधी मुलाकातीओ वावने निहाळी शकशे। केन्द्रीय सांस्कृतिक मंत्री प्रहलादसिंह पटेले देशनी 10 हेरिटेज साइटना समयपत्रकमां फेरफार करवानी जाहेरात करी। डाकोर रणछोड़ाईजी महाराज मंदिर में 1 ऑगस्ट गुरुवार श्रावण मास शुरू थता श्रीजी दर्शन समय में वधारो करवामां आव्यो। सवारे 6:45 वगे मंगला आरती और त्यारबाद 9:15 वगे दर्शन माटे खुलशे मंदिर जे 11 वगैया सुधी खुला रहेशे। डिस्कवरी जाणीता शो में मैन वर्सेस वाइल्ड में आवशे वडाप्रधान मोदी। 12 ऑगस्टे डिस्कवरी पर ब्रॉडकास्ट थनार कार्यक्रम में वडाप्रधान मोदी करशे वन्यजीवों संरक्षण प्रयासों पर चर्चा। डोकलाम विवाद बाद पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भूटान जशे। 17 और 18 ऑगस्टे मोदी हिमालयन किंगडम प्रवासे। जो कि विदेश मंत्रालय हजू सुधी आ प्रवास की घोषणा नहीं करी। मध्यप्रदेश मंत्रीओं ने नायब मुख्यमंत्री नीतिन पटेले टकोर करी। मंत्रीओं ने बिनजरूरी निवेदनों की दूर रहवा टकोर करी। तो मुख्यमंत्री कमलनाथ पण तेमना मंत्रियों ने आपी बेजवाबदार टिप्पणी करवा नियंत्रण राखवा माटे कह्युं। लोकसभा में नेशनल मेडिकल कमीशन बिल पसार। भ्रष्टाचार आरोप थी ग्रस्त एमसीआई स्थाने हवे नेशनल मेडिकल कमीशन की रचना थशे। सरकारे कह्युं आ बिलथी मेडिकल शिक्षण क्षेत्र में इंस्पेक्टर राज खत्म थशे।
बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह उपस्थित रहा बीजेपी संसदीय पार्टी की बैठक में तो पीएम मोदी उपस्थित रहा बीजेपी की पार्लियामेंट्री पार्टी में साथ अन्य सांसदों और नेताओं हाजर रहा। जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान तरफ से करता फायरिंग की बचवा सरकार बंकर बनावा योजना शुरू की परंतु केटलाक गामों में बंकर बनावा की कामगी घनी धीमी चाली रही हो आक्षेप स्थानिकोए कर तो सांबा में सौ 802 बंकर बनया तो 40 गामों में बंकर बनावा काम हजू चालू। राजस्थान सीकर में 5 लोगों ने छोकरी की छेड़ती करवा बदल ग्रामजनों ने शीखवाड़ो सबक 4 युवकों ने खुले मार मरवा वीडियो वायरल कराया तो पुलिस पर मार मारना युवकों की शोधखोल हाथ धरी तपास शुरू कर। राजस्थान झुंझुनू में एक चेन स्नेचर लोगों हाथ चढ़ी जता मार मार पिलानी विस्तार में चेन स्नेचिंग करना एक व्यक्ति लोगों हाथ लागता बेरहम रीते मार मार फरियाद न मिलता पुलिस फक्त शांतिभंग आरोपसर स्नेचर्स की धरपकड़ करी। इंदौर रिटायर्ड महिला सीएसपी सब इंस्पेक्टर वहुए मार मार्यो पारिवारिक विवाद ने लेने सासुए वहु ने शरीरे बचका भर तो पीड़ित वृद्धा की गर्भवती दीकरी ने पर मार मार्यो होवानो आरोप लगाव्यो हाल पुलिस बने की फरियाद आधार तपास शुरू करी। बिहार मुंगेर प्राथमिक स्वास्थ्य केन्द्र बहार एक बाइक ने डिक्की में 50,000 की चोरी करी 2 बाइक सवार तस्करों फरार था सीसीटीवी में कैद तस्करों ने शोधवा पुलिस हाथ धरी तपास। राजस्थान झालोर में मारुति वाहन ने एक अजाण्य वाहन ने टक्कर मारी अकस्मात में वाहन चालक नु घटनास्थले ज मौत निपजू तो इजाग्रस्तों ने सारवार अर्थे हॉस्पिटल खसेड़ाया। प्रयागराज में वकीलों रहा कामकाज से अड़गा बार काउंसिल ने 4 मांगों ने लेने वकीलों कोर्ट की कार्यवाही की दूर रहा कोर्ट की बाहर सूत्रोच्चार साथ रैली योजी ज्यां सुधी मांगणियों पूर्ण नहीं थाय त्यां सुधी कामकाज से अड़गा रहने चिमकी आपी। राजस्थान जयपुर में 2 महीना की पगार न मिलता एम्बुलेंस कर्मचारी उतरा हड़ताल पर 2 दिवस में पगार न मिले तो समग्र राज्य में एम्बुलेंस कर्मचारी हड़ताल पर उतरशे एम्बुलेंस कर्मचारी यूनियने उच्चारी चिमकी। केंद्र सरकार की आयुष्मान भारत हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम ने कारण श्रीनगर में रहता अनेक लोगों ने लाभ मिलो गरीब परिवार लोगों ने आयुष्मान भारत हेल्थ स्कीम लाभ मिलता अनेक परिवारों ने राहत मिली। मनाली चंडीगढ़ नेशनल हाईवे पर पर्यटकों की बस में आग लागी मोड़ी रात्र मनाली में पसार थी रहे बस में अचानक आग भभूकी उठी आग पर मेड़वायो काबू। पश्चिम बंगाल डिब्रुगढ़ में झड़पी पाड़ा ड्रग्स जत्थो साथोसाथ 3 व्यक्तियों की धरपकड़ करी पुलिस एक व्यक्ति घरे 11 ग्राम ड्रग्स जत्थो जप्त कर ड्रग्स क्या प्रकार अंगे पुलिस तपास चालू। उन्नाव रेपकांड की पीड़िता की कार ने ट्रक साथ अकस्मात थता पीड़िता काकी और मसी मौत पुलिस रेपकांड आरोपी एवं पूर्व एमएलए और तना भाई सहित 25 लोगों सामे हत्या गुनो नोंधो तो राजकीय पार्टीओ लगाया योगी सरकार पर गंभीर आरोप। उन्नाव रेप केस की पीड़िता की हालत घनी जनाजूक हाल पीड़िता और तना वकील बंने वेंटिलेटर पर जीवन मरण वच्चे झोला खाई रहा है तो हॉस्पिटल केजीएमयू अधर कर हाथ कहीं पीड़िता परिवर्तन इच्छे तो सारे जी सके बीजे। उन्नाव रेप केस की पीड़िता साथ थे अकस्मात की घटना बाद गरमायू राजकारण राहुल गांधी ट्वीट कर सरकार पर आरोप लगाया तो अखिलेश यादव कहूं उत्तर प्रदेश पुलिस पर कोई भरोसा नहीं तो केजरीवाले आ मामले मोदी सरकार और यूपी सरकार सवाल उठाया। भाजप पोताना तमाम लोकसभा और राज्यसभा सांसदों माटे 2 दिवस वर्कशॉप आयोजन कर 3 और 4 ऑगस्ट दिल्ली में योजना आ वर्कशॉप में संसद में सांसदों की भूमिका केवी होवी जोईए और केवी रीते काम करवू जोईए ते मुद्दा रहेशे। यूपी में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी योजाई जमा अमित शाहे करी योगी आदित्यनाथ की भरपूर प्रशंसा कहूं योगी ने मुख्यमंत्री बनावा निर्णय कर योग्य साबित करी बताव्यो। पंजाब मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह बाद कांग्रेस वरिष्ठ नेता शशि थरूरे प्रियंका गांधी ने पार्टी अध्यक्ष पद माटे गणाव्या लायक उम्मीदवार शशि थरूरे कहूं प्रियंका में कुदरती करिश्मा ने कारण तेनी इंदिरा गांधी साथ तुलना थाय छे। बीजापुर गाम में रहता स्थानिकों ने पड़ी रहे मुश्किलों ने लेने एक दर्जन की वधु हेल्थ केर टीमें कामे लागी काम में सतत कथड़ता हालत ने जोई हेल्थ विभाग तरफ की टीम मोकलवामां आवी अने लोकोनी करवामां आवी रही छे सारवार। रेलवे स्टेशनों पर फेंकी देवामां आवती पानी की खाली बॉटल्स में हवे टी शर्ट और कैप बनावामां आवशे रेलवे द्वारा तेनो बिहार और पटना स्टेशन पर थई रह्यो छे सफल प्रयोग हवे देश 2,250 रेलवे स्टेशनों पर मशीनों लगावानी तैयारी। रेलवे में 55 वर्ष की वधुना 3,00,000 कमी पर छटनी नी तोड़ाती तलवार सरकारे 55 वधुनी वय और सर्विस में 30 वर्ष पूरा करनाराओं की मांगी माहिती नौकरी में लीधेली रजाओ सहित मापदंड अंगे की विगतों मांगी। भारतीय रेलवे ट्रेनों में नवी बायोमेट्रिक व्यवस्था शुरू करी हवे ट्रेन में फिंगरप्रिंट विना जनरल डब्बा में सीट नहीं मिले रेलवे मंत्री पीयूष गोयले ट्वीट करी आपी माहिती वहला ते पहला धोरणे कोच में अपाशे प्रवेश। एसबीआई एफडी व्याजदर में घटाड़ो कर आ घटाड़ो अलग अलग अवधि फिक्स डिपोजिट मे अलग अलग हे अलग अलग 0.20% થી 0.75% घटाड़ो कर सीनियर सीटिजन ने घटाड़ा में थोड़ी राहत मिली नवा दर 1 ऑगस्ट लागू। 2 वर्ष में 2,400 विद्यार्थियों आईआईटी अभ्यास छोड़ो अभ्यास छोड़नाओं में सौथी वधु एससी एसटी और ओबीसी विद्यार्थियों सामेल आंकड़ा मानव संसाधन विकास मंत्रालय संसद में गत सप्ताहे रजू कर।
કચડામાં એક ડોક્ટરે શરૂ કરી પૂર્વજોના નામે વૃક્ષ વાવવાની પહેલ. 1 ઓગસ્ટથી 15 ઓગસ્ટ સુધી 2.25 લાખ વૃક્ષો વાવવાનું લક્ષ્ય. અગાઉ પણ ડોક્ટર ડીએમ 2 લાખ વૃક્ષો વાવી ચૂક્યા છે, જેના કારણે તેમને મળી ચૂક્યો છે એવોર્ડ. સાડી પર ભગવદ ગીતા, આ કામ શક્ય કરી બતાવ્યું છે. આસામના ચારી દેવની મહિલાઓએ કે જેઓ સિલ્કની સાડી પર અથાગ મહેનત બાદ અંકિત કરી આખે આખી ભગવદ ગીતાના તમામ શ્લોકો. ઇમ્ફાલમાં રમાઈ રહેલા 5મા ગવર્નર કપ સ્ટેટ લેવલ ફેન્સિંગ ચેમ્પિયનશીપ, જેમાં ભાગ લીધો ઇમ્ફાલના કેટલાક વિદ્યાર્થીઓએ, તો બીજી તરફ ઓલિમ્પિકમાં દેશનું નામ રોશન કરવાની પણ આશા વ્યક્ત કરી. ગયા ધુંગેશ્વરીમાં 3 મહિના માટે બૌદ્ધ મઠમાં શરૂ થયું મેડિટેશન. વાસા હેઠળ તમામ બૌદ્ધ મઠવાસીઓ એક જ સ્થળે રહી 3 મહિના સુધી કરે છે મેડિટેશન, જેમાં બર્મા, થાઇલેન્ડ, યુરોપ, અમેરિકા, ઇંગ્લેન્ડ જેવા દેશમાંથી લોકો આવે છે ભાગ લેવા. દુર્ગમ બોર્ડર વિસ્તારમાં આવેલા પૂંછમાં ચટાની બાબા તરીકે ઓળખાતા ભોલેનાથના દર્શન માટેની તૈયારીઓને પૂર્ણ રૂપ આપી દેવાયું. 5 ઓગસ્ટથી શરૂ થતી આ યાત્રામાં દરેક કુળના લોકો આવતા હોવાથી સુરક્ષાના તમામ બંદોબસ્ત કરાયા. મધ્યપ્રદેશના વિદિશામાં આવેલ બડા બજારમાં કાવડ યાત્રાનું મુસ્લિમ બિરાદરોએ સ્વાગત કર્યું. કાવડ યાત્રામાં 5,000થી વધુ લોકો સામેલ હતા. કાવડ યાત્રા દરમિયાન હિન્દુ મુસ્લિમ એકતાના થયા દર્શન. ભગવાન વિશ્વેશ્વરને 84 નદીઓના જળનો કાવડિયાએ અભિષેક કરાવ્યો. આ સાથે સમાચાર સુપરફાસ્ટમાં અત્યારે બસ આટલું જ. વધુ સમાચારો અને અપડેટ્સ માટે આપ જોડાયેલા રહો ન્યૂઝ 18 ગુજરાતી સાથે. નમસ્કાર.